माई ग्लास इज ऑलवेज हाफ फुल। हम बहुत अलग टाइप के लोग हैं, हम रोज़ लड़ेंगे। व्हाट्स इम्पोर्टेंट इज कि हम जितना लड़ें हम उतना पास आए। जब मेरी लड़ाई होती है तो मुझे तुझे कडल करना होता है। आई लाइक यू फॉर हू यू आर। आई रिस्पेक्ट जो इंसान तू है और जिस तरह से तू सोचती है। डजेंट मैटर अगर हम सेम पेज पे हों या ना हों व्हेन इट कम्स टू ओपिनियंस, क्योंकि हम अलग लोग हैं। एज लॉन्ग एज वी कम आउट ऑफ इट स्ट्रॉन्गर, नथिंग विल हैपन। मैं तुझसे लड़ता नहीं हूँ अपना पॉइंट प्रूव करने के लिए। मैं तुझसे इसलिए भी नहीं लड़ता हूँ कि मुझे तेरे ओपिनियंस ठीक नहीं लगते। मैं लड़ता हूँ क्योंकि मैं गाय, मेरा हक है। कोई भी रिलेशनशिप परफेक्ट नहीं होता है, लोग परफेक्ट होते हैं। और अगर हम एक दूसरे के लिए परफेक्ट हैं तो कोई स्यापा नहीं है। और कभी दूर होंगे, कभी पास होंगे, कभी इमोशनल होंगे, कभी एंग्री होंगे, कभी सिक ऑफ ईच अदर होंगे, कभी कांट लिव विदाउट ईच अदर होंगे। ऐसे ही होता है ना रिलेशनशिप। ये फिल्मों में जैसा होता है वो थोड़ी होता है रिलेशनशिप।